हाय फ्रेंड्स, इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे अबाउट द इम्पोर्टेंट ऑक्साइड्स ऑफ द कार्बन एंड द फर्स्ट वन वी आर गोइंग टू डिस्कस हियर इज कार्बन मोनोऑक्साइड, दैट इज CO. So how is carbon monoxide prepared? First is the direct oxidation of carbon. जब कार्बन की ऑक्सीडेशन की जाती है इन द लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन, तो यहाँ पे क्या होता है कि आपको कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो मिलता है। मतलब आपने कार्बन लिया, उसकी ऑक्सीडेशन तो आपने की, पर ये जो ऑक्सीडेशन की गई इट वाज डन इन द प्रेजेंस ऑफ द लिमिटेड सप्लाई ऑफ ऑक्सीजन। तो यहाँ पे हमारा जो प्रोडक्ट बना दैट इज द कार्बन मोनोऑक्साइड। अगर आपको स्मॉल स्केल पे कार्बन मोनोऑक्साइड बनाना है और वो भी उसकी प्योर फॉर्म को प्रिपेयर करना है, तो वो हम कैसे कर सकते हैं? बाय द डिहाइड्रेशन ऑफ द फॉर्मिक एसिड with the concentrated sulfuric acid at 373 Kelvin। तो ये आपने फॉर्मिक एसिड लिया, इसकी डिहाइड्रेशन की वाटर का रिमूवल किया इसमें से at 373 Kelvin using the concentrated sulfuric acid, this will give the carbon monoxide। तो इस तरीके से आप कार्बन मोनोऑक्साइड की प्योर फॉर्म को एंड ऑन अ वेरी स्मॉल स्केल इस तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं। नाउ ऑन द कमर्शियल स्केल इसको हम कैसे प्रिपेयर करते हैं? बाय पासिंग द स्टीम ओवर द रेड हॉट कोक। तो कोक क्या होती है? इट इज अ फॉर्म ऑफ अ कार्बन इन द सॉलिड फॉर्म। तो उसके ऊपर जब आप स्टीम पास करोगे एट दिस टेम्परेचर, दिस विल गिव यू द मिक्सचर ऑफ द कार्बन मोनोऑक्साइड गैस एंड H2 गैस, एंड दिस इज नोन एज द वाटर गैस। तो वाटर गैस क्या होती है? इट इज अ मिक्सचर ऑफ कार्बन मोनोऑक्साइड एंड हाइड्रोजन। So now when air is used instead of steam, a mixture of CO and N2 will be produced। जैसे आपने पहले कार्बन के ऊपर स्टीम को पास किया था, अब अगर आप कार्बन के ऊपर यहाँ पे एयर को पास करेंगे तो क्या होगा कि एयर के अंदर ऑक्सीजन भी प्रेजेंट है और नाइट्रोजन भी प्रेजेंट है। So this will give you carbon monoxide and also N2 gas, and this N2 that is produced here, it is known as the producer gas। तो यहाँ पे ये जो पूरा not only N2 but this mixture that is produced, it is known as the producer gas। तो CO plus H2, this is the water gas, and CO plus N2, this is known as the producer gas। तो इस तरीके से आप कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो प्रिपेयर कर सकते हैं। तो आपके जो ये वाटर गैस और प्रोड्यूसर गैस होते हैं, these are very important industrial fuels। तो जो आपकी कार्बन मोनोऑक्साइड होती है इन वाटर गैस या फिर इन प्रोड्यूसर गैस, it can go under the further combustion and this will lead to the formation of the carbon dioxide, liberation of heat will be there। अब कार्बन मोनोऑक्साइड की प्रॉपर्टीज क्या है? एक तो ये कलरलेस गैस है, ऑर्डरलेस गैस है, और तीसरी ये वाटर में इनसॉल्युबल होती है। इट इज नॉट सॉल्युबल इन वाटर, and this carbon monoxide, it is also used as a powerful reducing agent and it reduces all metal oxide other than those of the alkali and alkaline earth metals, aluminium and a few transition metals। मतलब ये मेटल के जो ऑक्साइड्स होते हैं उसको हमारी कार्बन मोनोऑक्साइड कैन इजिली रिड्यूस। बस ये ना एल्कली मेटल ऑक्साइड को रिड्यूस कर सकती है, ना अल्कलाइन अर्थ मेटल्स, ना एल्यूमिनियम, और कुछ लिमिटेड हमारे ट्रांजिशन मेटल्स हैं जिसको ये कार्बन मोनोऑक्साइड रिड्यूस नहीं कर पाती। अब जो ये कार्बन मोनोऑक्साइड की प्रॉपर्टी है फॉर द रिडक्शन ऑफ द मेटल ऑक्साइड, दिस वन इज यूज्ड फॉर द एक्सट्रैक्शन ऑफ द मेटल्स फ्रॉम देयर ऑक्साइड ओर्स। जैसे ये Fe2O3 है, तो इसको जब आप CO के साथ रिएक्ट कराएंगे, दिस विल गिव यू प्योर मेटल आयरन एंड CO2 गैस। ऐसे ही जिंक ऑक्साइड को अगर आप कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ रिएक्ट कराते हैं, ये हमारा मेटल का ऑक्साइड है, तो इसको जब CO के साथ कराएंगे, दिस विल एक्ट एज अ रिड्यूसिंग एजेंट एंड दिस इज गोइंग टू गिव यू द मेटल जिंक एंड CO2 गैस। तो इस तरीके से इसकी ये हमारी इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन है कार्बन मोनोऑक्साइड की। नाउ इन द CO molecules there is one sigma bond and there are two pi bonds between the carbon and oxygen। So this is sigma first pi and this is second pi। Now because of the presence of lone pair on carbon, CO molecule जो है ये as a donor काम करेगा and it will react with the certain metals when heated to form the metal carbonyls।
तो ये इस तरीके से मेटल कार्बोनिल्स भी जो है फॉर्म करता है, क्योंकि कार्बन के पास लोन पेयर है जो कि ये मेटल को ट्रांसफर कर सकता है थ्रू द सिग्मा डोनेशन। तो इस तरीके से मेटल के कार्बोनिल्स जो है जैसे कि FeCO5, NiCO4 ये भी एग्जिस्ट करते हैं। इसके बारे में आप अपनी क्लास 12th में जाके थोड़ा सा पढ़ेंगे एंड देन इन द हायर क्लासेस आपको इसको कंप्लीटली स्टडी करना पड़ेगा। नाउ व्हाट आर द इफेक्ट्स ऑफ दिस CO गैसेस? तो ये काफी हाईली पॉइजनस नेचर की गैस होती है, क्योंकि ये क्या करती है, हेमोग्लोबिन के साथ कॉम्प्लेक्स बनाती है। तो वहां पे क्या होगा कि अब जो हेमोग्लोबिन के साथ CO का जो कॉम्प्लेक्स बनता है, इट इज ऑलमोस्ट 300 टाइम्स मच मोर स्टेबल देन दैट ऑफ द ऑक्सीजन हेमोग्लोबिन कॉम्प्लेक्स। तो CO ने जो है हेमोग्लोबिन के साथ कॉम्प्लेक्स बनाया, इसकी जो स्टेबिलिटी है वो काफी ज्यादा है देन दैट ऑफ द oxygen hemoglobin complex. So this prevents hemoglobin in the RBCs from carrying the oxygen around the body and ultimately it leads to the death. तो जब कार्बन मोनोऑक्साइड पहले से ही हेमोग्लोबिन में प्रेजेंट है तो हेमोग्लोबिन के पास इतनी पावर नहीं होगी कि वो ऑक्सीजन को जाके ट्रांसफर करे टू द सेल, और अगर हमारे सेल्स में ऑक्सीजन का सप्लाई नहीं हुआ तो इसका मतलब क्या है कि हमारी लाइफ जो है वो डेंजर में होगी एंड इट विल अल्टीमेटली लीड टू द डेथ। सो इस तरीके से कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो हमें इफेक्ट करती है। दिस वाज ऑल अबाउट द फर्स्ट ऑक्साइड ऑफ द कार्बन, दैट इज द कार्बन मोनोऑक्साइड। थैंक यू।